बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 मई और मज़ीद 30 मई तक का मौसम आपको बताया जाता है जी। पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान में पारा हाई, सूरज सवा नेज़े पर, लेकिन आज कुछ मशरक़ से चलने वाली हवाओं से थोड़ा बहुत सहारा मिल सकता है। इन्हीं हवाओं के पीछे अगले 48 घंटों में प्री मानसून और मगरबी हवाओं के मिलाप से ये हवाएं गरज चमक के तूफ़ान और दरमियाने दर्जे की बारिश का सबब बन सकती हैं। आंधी से बचने के इंतज़ामात जो हैं वो मुकम्मल कर लें जी। बड़ी तेज़ आंधी होगी, ये मशरक़ से लेकर यानी सियालकोट से लेकर कश्मीर और इस्लामाबाद समेत बरानी ज़िला और फिर मानसेरा के इलाके और फिर ये पेशावर तक ये आंधी जो है ना काफ़ी तेज़ चलेगी, क्योंकि ये बारिश का एक रूट है। तो बारिश तो बहुत कम है, लेकिन आंधी जो है ना वो ज़्यादा आएगी। ज़्यादा बारिश समुद्री तूफ़ान की वजह से कराची समेत सिंध की सैली पट्टी, ठट्ठा बदीन, उमरकोट में तेज़ हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश का इम्कान है 24 से 28 मई तक। शहरी एहतियात करें जी। बलूचिस्तान के शुमाली इलाकों में बारिश है जी, जुम्मा और हफ्ता के रोज़, और फिर 27 मई को तेज़ बारिश हो सकती है। डीजी खान जनूबी अजला जिसमें मुल्तान, भावलपुर में तेज़ हवाएं तो चलेंगी, लेकिन बादल देखे जा सकते हैं, बारिश इतनी नहीं है। डीआई खान मियाँ वाली थल में भी हफ्ता के रोज़ तेज़ हवाएं चलने के साथ साथ कहीं कहीं हल्की बारिश हो सकती है। क्वाट, बनू टांग, पेशावर, मर्दान, चारसदा में हफ्ता के रोज़ आंधी चलने और हल्की बारिश हो सकती है। 27 मई को इंतहाई शुमाली इलाके जिसमें मालाकंड के ज़िला हैं जी, जिसमें बुनेर, स्वात, शांगला और इन इलाकों में काफ़ी तेज़ बारिश है। लेकिन एबटाबाद, बडग्राम, मानसेरा में हफ्ता के रोज़ हल्की बारिश है और फिर आंधी भी आ सकती है। 27 मई को 5 से 10 मिलीमीटर बारिश का इम्कान है एबटाबाद, मानसेरा में। इस्लामाबाद, कश्मीर, मरी गलियात में भी हफ्ता के रोज़ बारिश का इम्कान है और 27 मई मंगल को 15 से 20 मिलीमीटर बारिश हो सकती है। बरानी इलाके जो हैं वो 27 मई वाली बारिश का इंतज़ार करें, लेकिन अगर ये बारिश भी कहीं कहीं होती है और फिर नहीं होती है, तो ये है महदूद एरिए तक, और फिर ईद के दिनों में बारिश मुतवक्के है, इंतज़ार करें जी। सियालकोट, लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद में भी हफ्ता के रोज़ झक्खड़ चलेंगे और फिर 27 मई को तेज़ आंधी और फिर हल्की बारिश हो सकती है कहीं कहीं। फिल वक्त इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।